अस्सलामुअलैकुम व्यूअर। सर्दियाँ आ रही हैं और सर्दियों में हमारे जो उम्र रसीदा मर्द और औरतें हैं तो उनको एक शिकायत होती है कि सर्दियों में उनकी खांसी बहुत ज़्यादा होती है, स्पेशली रात को और सुबह के वक्त। और उनको गले में ऐसा लगता है जैसे किसी ने कोई चीज़ फंसा दी हो, उसको निकालने की कोशिश करते हैं। उनके सीने में जकड़न होती है, उनको बलगम निकालते हुए तकलीफ़ होती है और साथ में उनको दमकशी की सी कैफियत होती है, यानी सांस लेने में दिक्कत होती है। तो ऐसे में होम्योपैथिक की एक मेडिसिन है और उसका नाम है एमोनियम कार्ब 30 ताकत में। 2-2 कतरे सुबह दोपहर शाम एक बड़े चम्मच पानी में दिया करें। इंशाल्लाह उनकी ये सर्दियाँ बहुत आराम से गुजरेंगी।